अल्लाह ताला ने खाने काबा की हिफाजत के लिए तमाम परिंदों में से सिर्फ अबाबील को ही क्यों चुना? अल्लाह ताला ने खाने काबा की हिफाजत के लिए सिर्फ अबाबील को इसलिए भेजा क्योंकि अबाबील 10 महीनों तक बगैर ज़मीन पर उतरे उड़ सकता है। अबाबील दुनिया का अकेला ऐसा परिंदा है जो उड़ते वक्त हवा में ही सो सकता है। अबाबील हवा में कुछ देर पर हिलाने के बाद छोड़ देता है, लेकिन फिर भी उड़ता ही चला जाता है। अबाबील 20 साल तक ज़िंदा रह सकता है। अबाबील हवा में ही उड़ते हुए अपनी खुराक खा लेता है। अबाबील 65 किलोमीटर की रफ्तार से उड़ सकता है और 14 किलोमीटर तक बिना रुके उड़ सकता है। क्या आपको इस परिंदे के बारे में ये जानकारी पहले से थी? कमेंट करके ज़रूर बताइए।